आग बंद करो। ये थोड़ा जलेगा, टेंशन मत लेना इसका। अब आँख खोलो, बंद करो। हाँ हाँ हाँ, खोलो बंद करो। हाँ, खोलते बंद करते जाओ, वो कचरा पूरा निकलेगा। हाँ, खोलो बंद करो, खोलो बंद करो। हाँ, बहने दो पूरा। हाँ, जितना आपको दबाएंगे ना उतना कचरा बाहर निकलेगा। हाँ, आ जाओ, वो सामने है, छींटा मार के अच्छे से। हाँ, खोलते जाओ आँख। हाँ, हवा से जल्दी ठंडा हो जाता है ना। दादा थोड़ा जोर से बोलो। कैसा है दादा, अभी पढ़ने में आ रहा है? हाँ, पढ़ने में आ रहा है। ठीक है, तो ये अच्छा बराबर क्लियर दिख रहा है ये? ठीक है, समर्थक अनुरोध क्या अमृतलाल ना? हाँ, सिंह से क्लियर है, बहुत ही क्लियर है। फायदा हुआ ना आपको? हाँ हाँ, पहले से क्लियर है। फर्स्ट टाइम में एक बार में हाँ हाँ, क्लीन है, क्लीन है ना। अब दादा इसको हफ्ते में सिर्फ आपको 2 बार लगाना है। ये जो रेड आँख है ना आपकी, अच्छा, ये अभी 10 मिनट में नॉर्मल वाइट हो जाएगी एकदम। ओके ओके, हाँ, अच्छा अच्छा, वाह, तो प्रोडक्ट कैसा है दादा? अच्छा प्रोडक्ट है। यूज़ करने लायक है? हाँ हाँ, एकदम बिल्कुल। चलो, थैंक यू दादा। थैंक यू। अदा यूकलिप्टस ऑर्गेनिक ऑयल का निरंतर इस्तेमाल आपके आंखों की रोशनी बढ़ाता है, आंखों से धुंधलापन हमेशा के लिए खत्म करता है, आंखों में जलन, आंखों में होने वाली खुजली, आंखों का लाल होना और आंखों के दर्द से अदा यूकलिप्टस ऑर्गेनिक ऑयल हमेशा के लिए राहत दिलाता है। अगर आप अस्थमा, साइनस और माइग्रेन के पेशेंट हैं, तो ये मान लीजिए अदा यूकलिप्टस ऑर्गेनिक ऑयल आपके लिए कुदरत का एक बेशकीमत तोहफा है, जिसके इस्तेमाल से आप हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाओगे। इसका इस्तेमाल बहुत आसान है। अस्थमा और माइग्रेन के मरीज अदा यूकलिप्टस ऑर्गेनिक ऑयल के 15 से 16 बूंदे गर्म पानी में डालकर उसकी भाप ले। निरंतर 40 दिनों तक ऐसा करने से आपका अस्थमा, आपका माइग्रेन और साइनस सर दर्द से आपको हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। तो देर किस बात की, अभी ऑर्डर करें। स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल करके आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।